हेलो। प्रकाश जी बोल रहे हैं आप? हाँ बोल रहा हूँ। प्रकाश जी मैं सयूज बोल रहा हूँ रमन मेडिकल से। आयुष मेडिकल से। सर परसों आप आए थे ना वो लेने के लिए कफ सिरप, आपकी खांसी वांसी ठीक हो गई है? हाँ अभी तो नहीं ठीक हुई, अभी आया तो था मैं परसों तो आया था। सर एक्चुअली क्या है, वो खांसी की दवा के कफ सिरप के साइड इफेक्ट भी थे, आपने पढ़ा था ना उस पे? नहीं लिखा होता है उस पे, पढ़ता कौन है? हाँ तो उस पे देखो लिखा हुआ ही था कि थोड़ी नींद आएगी और थोड़ी आंखें ड्राई हो जाएंगी एटसेट्रा। हाँ तो ये तो नॉर्मल बात ही है ना किसी कफ सिरप में। हाँ नहीं वो तो नॉर्मल बात है सर, आपने पर गौर किया होगा ये बाकी शीशियों से थोड़ी छोटी शीशी थी। नहीं ऐसा तो कुछ और नहीं है। नहीं सर वो छोटी शीशी है, इस चक्कर में उसका जो रैपर है ना ऊपर वाला वो भी छोटा ही है, तो उस पे साइड इफेक्ट पूरे लिख नहीं पाए वो लोग। हाँ तो बताइए ना। नहीं उसमें एक्चुअली ऐसा है कि इससे थोड़ी सी याददाश्त पे भी फर्क पड़ता है, मेमोरी का थोड़ा सा लॉस होता है इससे जी। ऐसे कौन साइड इफेक्ट बता रहा है मतलब? और एक और है इसका सर मेजर, वो थोड़ा सा ना मतलब इम्पोर्टेंसी भी थोड़ी सी आ जाती है इससे। अरे भाई कौन बोल रहे हो तुम? मैं सर आप भूल गए, अभी तो बताया था आपकी याददाश्त पे फर्क पड़ने लग गया मुझे लग रहा है। अरे तो जानते हो कौन? मेरी मजाक कर रहे हो क्या? नहीं मजाक नहीं कर रहा सर, मैं तो आपको साइड इफेक्ट बता रहा हूँ, मैं तो बहुत सीरियस बात कर रहा हूँ। कफ सिरप से इम्पोर्टेंसी और याददाश्त कैसे खो सकता है कोई? नहीं सर उसके साइड इफेक्ट थे, मुझे लगा मेरा फर्ज है बताना, आप दोबारा भी मेरी दुकान पे आओगे फिर बोलोगे ऐसे ही कौन साइड इफेक्ट बताते हैं? सर आप इतनी सी बात पे गाली दे रहे हो, इतनी सी बात है। इतनी सी बात है, पहले बताना चाहिए ना आपको जब मैं दवा ले रहा था। नहीं सर वो उस टाइम मेरे दिमाग में नहीं आई, वो तो किस्मत से बिल पे आपका नंबर लिख। दिमाग में नहीं आई मतलब क्या दिमाग में नहीं आई? नहीं सर देखो इससे थोड़ा सा गुस्सा भी आता है दवाई से, तो अभी आपको गुस्सा भी आ रहा होगा थोड़ा सा, तो उसको अब तो मुझे कंट्रोल। बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है। सर दवाई का असर ज्यादा हो रहा है, अभी बंद कर दो आप थोड़ी सी। आप मजाक कर रहे हो? जानते हो मैं कौन हूँ? सर आप ये भी भूल गए हो, आपकी याददाश्त पे भी बहुत फर्क पड़ रहा है सर। अबे कौन बोल रहा है भाई यार, क्यों मजाक कर रहे हो मेरे साथ? अच्छा अच्छा ऐसा है, परसों आप मेडिकल स्टोर पे गए थे और आपकी हाँ बहन भाई, रीना ने यार। मुझे आपका नंबर दिया। मैं सिंपली सूट बोल रहा हूँ मैजिक एफएम से, हम फिरकी ले रहे हैं सर आपकी इस वक्त। अरे यार भाई आगे से तबीयत खराब है, गले से आवाज निकल नहीं रही है। अच्छा सुनो देखो ज्यादा गुस्सा मत करना, ये भी इसका साइड इफेक्ट है। क्या गुस्सा करूंगा, आपने सारा गुस्सा तो निकलवा दिया।